अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है नज़ला प्लस खांसी। यानी वो भाई जो नज़ले की वजह से परेशान रहते हैं या खांसी की वजह से परेशान रहते हैं, सीने में दर्द रहता है या गले में दर्द रहता है, बोलते हुए तकलीफ़ होती है, दिमाग भारी भारी रहता है और कुछ करने को दिल नहीं चाहता है। दोस्तों, नज़ले की कई ख़ास वजह हो सकती हैं। नज़ला सर्दी की वजह से भी हो सकता है, नज़ला ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करने की वजह से भी हो सकता है। इसी तरह से और भी बहुत सारी वजूहात हैं जिनकी वजह से नज़ला हो सकता है। तो दोस्तों, नज़ले में जो जो परेशानियां रहती हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। जैसे कि एक नज़ला होता है बहने वाला और एक नज़ला होता है सूखा। जो बहता नहीं है लेकिन उसकी वजह से दिमाग में दर्द रहना शुरू हो जाता है, सर में दर्द रहना शुरू हो जाता है, दिमाग भारी भारी रहता है और गले में तकलीफ़ रहती है, सीने में दर्द रहता है, जकड़न सी महसूस होती है। तो दोस्तों, ये नज़ले की कोई ख़ास वजूहात हैं। इनका इलाज कैसे करना है? इनका इलाज कोई बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ें इस्तेमाल नहीं करनी है, कहीं पंसारी के पास हमको नहीं जाना है, बल्कि आपके घर के किचन में रखी हुई जो चीज़ें हैं उन्हीं से आप इसका इलाज कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमें 3 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। उनमें से पहली चीज़ है दालचीनी। दालचीनी दोस्तों हमें 25 ग्राम लेनी है। उसके साथ हमको सूखा अदरक, जिसको सौंठ भी कह सकते हैं, ये हमको 25 ग्राम लेनी है। और तीसरी चीज़ हमको चाहिए दोस्तों बड़ी इलायची का दाना। यानी जो बड़ी इलायची होती है काली वाली, उसके हमें दाने निकाल लेने हैं और वो दाने हमको 25 ग्राम इस्तेमाल करने हैं। तो ये 3 चीज़ें हैं। इन 3 चीज़ों को आप बिल्कुल बारीक पीस करके सफ़ूफ बना लें। दोस्तों, जब इनका सफ़ूफ बन जाए, जब बिल्कुल बारीक हो जाए, तो आप इसको 2 तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। या तो आप इसको खाली कैप्सूल में भर के इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे ही फंकी लगा करके इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी सूरत में आप इसको इस्तेमाल करें, फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। तो दोस्तों, अब इसको इस्तेमाल कैसे करना है वो ध्यान से सुन लें। आप इसकी एक खुराक यानी 3 से 5 ग्राम तक 3 से 5 ग्राम तक आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं सुबह और शाम ताज़ा पानी से। आप 2 टाइम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, सुबह को और शाम को। आप चाहें तो खाली पेट इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो नाश्ता करने के बाद में, खाना खाने के बाद में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों सूरतों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, ये बहुत ही लाजवाब नुस्खा है। कहने को ये बहुत छोटा नुस्खा है लेकिन इसका इतना ज़बरदस्त रिज़ल्ट आपको मिलेगा कि आप यकीन नहीं कर सकते। सबसे पहले तो ये आपके ब्लड के सर्कुलेशन को तेज़ कर देगा, जिससे आपके जिस्म में फुर्ती भी पैदा होगी और ये कुव्वत बाह के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। आप हैरान होंगे कि अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपकी मर्दाना ताकत जोश मारने लगेगी। तो आप इसका इस्तेमाल करके बहुत सारे फ़ायदे उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आप ज़रूर इसका इस्तेमाल करें और साथ ही साथ अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।